हेलो गाइस। आज की वीडियो आपके लेकर आए हैं डिफ़ॉल्ट अलार्म साउंड सेट कैसे करें। सो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सो गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको फ़ोन की सेटिंग ओपन कर लेनी है। फ़ोन की सेटिंग ओपन करने के बाद गाइस आपको साउंड का ऑप्शन आ रहा है, साउंड ओपन कर लेना है। साउंड ओपन करने के बाद गाइस आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद गाइस आप देखते हैं यहाँ पे डिफ़ॉल्ट अलार्म साउंड, तो इस पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस जोन सी आपको यहाँ पे नोट साउंड सेट करना है डिफ़ॉल्ट अलार्म साउंड पे, तो इस यहाँ से आप सेट कर सकते हैं। तो गाइस मैंने यहाँ पे ऑक्सीजन की साउंड ले ली। तो गाइस आप देखिए मैंने यहाँ पे ऑक्सीजन की साउंड ले ली और यहाँ पे ओके करते के साथ ही हमारा यहाँ पे डिफ़ॉल्ट अलार्म साउंड सेट हो जाएगा। तो गाइस हम हमारा देख सकते हैं यहाँ पे ऑक्सीजन की डिफ़ॉल्ट अलार्म साउंड सेट हो चुका है। तो गाइस वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टाटा बाय बाय।